मैंने चूल्हे को कर दिया बंद और हमारा खाना अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो चुका है। और अभी खाना बनाना है और मगरिब का टाइम भी हो चुका है, 10 मिनट रहते हैं। और आए देखते हैं क्या बनता है और कितनी देर में बनता है। नमाज से पहले बन जाएगा या नमाज से बाद बनेगा। आलू कीमा की रेसिपी बनाते हैं। कढ़ाई में मैंने सरसों का ऑयल डाल दिया है, साथ में एक प्याज काट लिया है, वो भी बारीक साइज में। अभी तेल को गर्म करेंगे 2 मिनट के लिए। ये सरसों का ऑयल है। सरसों के ऑयल में अच्छी तरह प्याज को करना है फ्राई, बिल्कुल आपने ब्राउन नहीं करना। और ये मैंने आलू निकाल लिए 3 अदद, इनको काट लेंगे छोटा छोटा, क्योंकि कीमे में ये छोटे आलू बहुत मज़ा करते हैं। जीरे का 1 चम्मच मैंने डाल दिया है, ऊपर डाल दिया है कीमा। कीमे को अच्छी तरह करेंगे इसमें फ्राई, ताकि अच्छी तरह ब्राउन हो जाए और कीमे की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए प्याज़ों के साथ। और अभी यहाँ पे देखें इसका कलर चेंज हो चुका है। और अभी हम इसमें डालेंगे मसाला, लहसुन अदरक का पेस्ट जो कि हमने कूट के रखा हुआ था। अभी लहसुन में जो इसकी महक होगी थोड़ी बहुत ही, वो भी ख़त्म हो जाएगी फ्राई करने के बाद। और ऊपर मैं डालूंगा, टमाटर नहीं डालूंगा, क्योंकि वो टमाटर के छल का पेस्ट जो है वो खलाल बनता है खाने के टाइम पे। और टमाटर सॉस जो है ये इस्तेमाल किया करें। ये कड़ी पाउडर मैंने 1 चम्मच डाल दिया, साथ में हल्दी आधा चम्मच और नमक का 1 चम्मच डाल के इसको अच्छी तरह करना है मसाले में फ्राई। मसाले में अच्छी तरह इसको फ्राई करके, ताकि पता लगे कि आपने कोई चीज़ बनाई है, खाने में भी मज़ा आए। और ये साथ में आलू मैंने छोटे छोटे काट के वो डाल दिए हैं। अभी आलूओं को अच्छी तरह करेंगे फ्राई, ताकि मसाला वगैरह आलूओं में अच्छी तरह जज्ब हो जाए। बीच में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, तकरीबन आधा गिलास, और इसको थोड़ी देर पकाएंगे। ये ऊपर मैंने डाल दिया है धनिया और साथ में हरी मिर्ची और कलवंजी। यहाँ पे आप देखें माशाल्लाह किस तरह हमारा खाना जो है ये रेडी हो गया है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा खाना जो है ये रेडी हो चुका है, लेकिन फिलहाल अभी तक ड्यूटी से वापस नहीं आया। और खाना माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बना है। अभी लास्ट में एक चीज़ मैं इस पर डालता हूँ जो कि जायके के लिए और खुशबू के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, जिसको अरबी में कहते हैं कुज़बरा और अपनी ज़ुबान में कहते हैं धनिया। यहाँ पर जी आप देख सकते हैं मैंने चूल्हे को कर दिया बंद और हमारा खाना अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो चुका है। और अभी माशाल्लाह सालन बहुत अच्छा बन गया है और बहुत ही ज़बरदस्त। लेकिन बिलाल जो है वो अभी तक ड्यूटी से नहीं आया, तो मैं ले आया हूँ बकाले से खुबस। तो अभी खाते हैं खाना और उसके बाद देखेंगे बुब्बू के 4 बजे के एयरपोर्ट पे जाना है। यहाँ पर जी हम चल पड़े, अभी रात के 11:10 हुए हैं और एयरपोर्ट की तरफ रवाना दवा। और ये मैं 14 नंबर पे आ गया हूँ वापस। और अभी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, अलार्म लगाए हुए हैं सुबह की नमाज के लिए। लेकिन यही काम होने की वजह से हमारी आदत ऐसी बन गई है कि जिस दिन 10 बजे, 10:30, 11 बजे तक सो जाएँ तो फ्रेश हो जाते हैं सुबह की नमाज के लिए। और जिस दिन इस तरह 12:30, 11:30, 12, 1 हो जाए तो उस दिन उठना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि काम कर करके दिन को गाड़ी में घूम कर और थकान हुई होती है, तो उस वजह से नींद फिर बहुत ज़ोर की आती है और सुबह उठना भी बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए आप भी यही कोशिश किया करें कि टाइम से सो जाया करें। टाइम से सोना वही बात है कि बेहतर है। 8 घंटे की नींद बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे प्रदेश में कंपनियों में हो जाती है, लेकिन हाउस ड्राइवर की लाइफ में 8 घंटे की नींद पूरी नहीं होती। दिन को भी आप सो रहे होंगे या सोने लगे होंगे तो आपको काल आ जाएगी। मेरे साथ आज भी यही हुआ है, कितनी दफ़ा हुआ है, यही तरीका कार है इनका। और जिस दिन अगर नहीं सोएंगे या कोई काम वही बात है कि नहीं होगा, तो फिर ना इनका फ़ोन आना है और ना आदमी की तरफ क्या होता है, रूम में ही होता है, तो इनका फ़ोन वगैरह नहीं आता। लेकिन जिस दिन आपको काम कर रहे होंगे या सोने लगे होंगे, फिर इनका फ़ोन भी आ जाएगा। और अगर किधर गए होंगे फिर इनका फ़ोन आ जाएगा। तो यही बात है हाउस ड्राइवर की। और अभी 12:05 हो गए हैं और अभी मैं पहुँच आया हूँ यहाँ घर के पास इशारे के ऊपर। तो दुआ में याद रखिएगा, अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आज भी हम लोग ख़त्म करते हैं यहीं पर। और बिलाल आ गया तकरीबन 11 बजे, लेकिन मैं फिर निकल गया था एयरपोर्ट की तरफ और वो उस टाइम आके 11 बजे रोटी खा रहा था। तो ओके, अल्लाह हाफ़िज़। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। जो नए आने वाले दोस्त हैं, जिनको प्रदेश में आने का शौक़ है, या जो वही बातें आना चाहते हैं, या जो देखना चाहते हैं कि किस तरह की ज़िंदगी है, हमारी पिछली वीडियो भी आप देख सकते हैं। और सारी हाउस ड्राइवर के बारे में और सऊदीया में रहने वालों के बारे में, किस तरह नींद का टाइम होता है, किस तरह उठना होता है, और कौन कौन सी मुश्किलात यहाँ पे आती हैं, और किस किस दिन एंजॉय दिस होता है। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।